एस्कोरल डी सिरप एक कफ और बलगम निकालने वाली दवा है जो विशेषकर सूखी खांसी ड्राई कॉफ के इलाज में उपयोग की जाती है। कॉम्पोजिशन घटक। एस्कोरल डी सिरप में मुख्यतः निम्न दवाएं होती हैं। 1. डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड खांसी को दबाता है, कॉफ सप्रेसेंट। 2. फिनाइलेफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड बंद नाक खोलता है, नेजल डिकंजेस्टेंट। 3. क्लोफेनिरामीन मैलिएट एलर्जी को कम करता है, एंटी एलर्जिक। उपयोग। सूखी खांसी ड्राई कॉफ, एलर्जी से होने वाली खांसी, गले की खुजली और जलन, बंद नाक और जुकाम से राहत। साइड इफेक्ट्स दुष्प्रभाव। 1. चक्कर आना। 2. नींद आना या सुस्ती। 3. मुंह सूखना। 4. कब्ज या पेट में गैस। 5. तेज दिल की धड़कन। वार्निंग चेतावनी, बिना डॉक्टर की सलाह के दवा का सेवन न करें। बच्चों, गर्भवती महिलाओं और बुजुर्गों के लिए विशेष सावधानी जरूरी है।